दोस्तों दिल थाम लो, क्योंकि आज आसमान का दिल छिदने वाला है। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। एक तरफ है इंडियन रुद्र, आसमान का शातिर हंटर। यह इतना बलवान कि दुश्मन को एक पल में वापस लौटने पर मजबूर कर दे। बिल्कुल आसमान का सम्राट। इसकी शक्ति ऐसी कि एक झटके से हवा को चीर दे। दूसरी तरफ है पाकिस्तानी मिल Mi-1 हेलीकॉप्टर, आसमान का गजब का तूफान। ये इतना ताकतवर कि मिसाइल से दुश्मन के जहाज को पकड़कर जमीन पर पटक दे। बिल्कुल आसमान का सरदार। इसकी ताकत ऐसी कि एक स्पिन से आसमान को हिला दे। अगर मैदान जंग में इन दोनों हेलीकॉप्टर्स का मुकाबला हो जाए तो कौन जीतेगा? जल्दी कमेंट करो।